अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाइयों, मैं तुहाडा भाई चौधरी हंसला चुन परवाने तो गल कर रही हूँ। मेरी इलैक्ट्रीशियन वाली दुकान है। माशाल्लाह मैं खाओ बेली नहीं हाँ, ना गरीबों का हक मारन वाला बेली हाँ। तो मैं वीडियो इस वजह तो बना रही हाँ कि हर चीज़ समझाइए लोगों को। गरीब आवाम की करे, अजकल बड़े छुरे मिस्त्री हैं, निक्के निक्के काम से ज़्यादा पैसे ले लेंगे। इस वजह तो मैं ये चाहना भाई मैं वीडियो बनावा तो गरीब आवाम जेडे शो के पैसे नहीं भर सकते वो वेखें तो इस वीडियो तो वेख के समझें भी यह चीज़ इधर लगनी है, इधर चलो घर बह के आप ही बना सकते। आओ प्यारे भाइयों, तुहानू टाइमर दे कनैक्शन दसा। टाइमर दी होंदियां 6 तारा, टाइमर दियाँ 6 तार होंदियां। जिहड़ी होंदी है ए पीली ए माल्टा, ये दो होंदियां कैपेसिटर वालियां। समझ आ रही है? पीली ते माल्टा कैपेसिटर वाली होंदी है ते जिहड़ी आ होंदी है 2 वे होंदी है रेड कलर की, जिहड़ी आ 3 होंदियां। ए वेख रहे हो प्यारे भाइयों, ए 3 एक होंदी है कैपेसिटर दी, दूसरी होंदी है माल्टा भी कैपेसिटर दी। जिहड़ी आ दरम्यान वाली होंदी है ये 2 वे होंदी है, यानी कि दोवां साइडां ते चलण वाली। जल्दी जासी मुड़ रुक जासी, मुड़ रुक सी मुड़ चल जासी। इंसुलिन दा 2 वे। अग्गां इन्हां 3 दे विच ए 2 होंदियां मेन, एक ब्लैक ते एक ग्रे कलर। तो जिहड़ी है नीली बाज़ औक़ात असीं छोड़ देने हैं क्योंकि अक्सर नहीं ज़्यादातर ना लाइट होंदी है ना घंटी होंदी है। ये उस वास्ते पाई जाती है कि कोई अगर लाइट लावनी होवे या घंटी लावनी होवे तो ये बैल वगैरह ये उस वास्ते इस्तेमाल की जाती। असें इस मशीन वो काने लावनी, इस वजह तो असें इन्हें छोड़ दिता है। ओके हो गया। अच्छा आ जाओ प्यारे भाई, हूँ मैं तुहानू कनैक्शन करन विखावा। आ आंदी पई साडी मोटर दी 3 तारा। मोटर दी होंदियां हमेशा 3 तारा, जिस किस्म की मोटर होवे 3 तारा, लीडा 3 निकली हुई होंदियां। वो मुड़ निक्कियां नसा ये मुड़ होर तारा नाल ला के बड़ी कीतियां। अच्छा हुण जिहड़ी मेन होंदी है ना वो हिक्को कलर दी होंदी है, अलग कलर होंदा है। ते जिहड़ी 2 कैपेसिटर दी होंदियां न वो हिक्को कलर दी होंदियां न। वेंद पियो ए 2 हो गई कैपेसिटर दियां, ए हो गई मेन। ये असां इंज कलर तां करने हिक्को जे वखरे वखरे, यानी कि मेन दा वखरा होवे कैपेसिटर दा वखरा, कि अगले इंसान नू पता लग जाए, मुश्किल ना हो। ए वेख रहे हो ए साडी हो गई मेन। जिस तरह मैं भाइयों तुहानू दस्सिया ही भाई टाइमर दी मेन केड़ी होंदी है, ब्लैक होंदी है। ए वेखो अकाली समझ ना आवे। ए फिराओ आया सा मेन नाल